जामुन खाइए आम के, आम गुठलियों के दाम। गुठलियों को मैंने सबको एक दिन पानी में भिगो दिया था, उसका गूदा निकल गया। उसके बाद उनको फिर से पानी में धोकर एक रात और पानी में रखा। अगले दिन मिट्टी मिलाकर, कंपोस्ट मिलाकर, बालू मिलाकर इसके मिट्टी को तैयार किया। गमले में सारी गुठलियाँ एक साथ डाल दी, ऊपर से हल्की सी लेयर लगा दी, ऊपर से पानी का छिड़काव करके इसको हम 2 से 3 महीने के लिए हमें गर्म जगह पर रखना होगा। इसके लिए हर दिन उसे देखना होगा, यदि मिट्टी हल्की सूखी दिखाई देगी तो पानी डाल का छिड़काव बस करना होगा, ज़्यादा हमें नहीं देना है। 2-3 महीने में जैसा कि आप देख रहे हैं इस तरह के पौधे हमारे तैयार हो गए।